ये किडनैपर बच्चे की मां को मारता है और छोटी बच्चे को उठाकर भागने लगता है। पर दोस्तों उस वक्त वहां पर एक बच्चा छुपके से सब कुछ देख रहा होता है और ये किडनैपर बच्चे को कार में लेके जाता है। पर मजे की बात तो ये होता है कि छुपके से देखने वाला बच्चे भी कार के डिक्की में रह कर गया था और ये बच्चे छुपकर किडनैपर का फोटो खींच के किडनैप हुआ बच्चे की मां को भेज देता है। जब किडनैपर भागने वाला होता है तब ये बच्चा रास्ते को रोककर किडनैपर को रोक के रखता है। दोस्तों ये सातीर बच्चा किडनैपर के साथ बहुत चालाकी के साथ फंसा देता है, पर उसको देखने से पहले बेटे मुझे इग्नोर मत करना, मैं दुर्गा माता हूँ। आज जो भी मुझसे मांगेगा मैं तुम्हें दूंगी, मगर तुम्हें मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक कर फॉलो करना होगा और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में जय माता दी जरूर लिख देना। और दोस्तों जब ये सातीर बच्चा किडनैपर को चेतावनी देता है तब पीछे से किडनैप हुआ बच्चे की मां आ जाती है और किडनैपर तुरंत भाग जाता है उधर से।